जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का पापड़े बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जा पुत्र, मुझे इग्नोर मत करना। आज तुम्हारे घर 3 घंटे के अंदर कुछ न कुछ खुशखबरी आने वाला है। बस तुम इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जाते जाते कमेंट में एक बार मेरा नाम लिख दे। और इसका तो पापड़ी बन गया।